ये मत बताइए, अब पैसा नहीं है, ठीक है। 7.5 लाख रुपए जमा किया जा चुका है। पैसा नहीं, पेड़ में नहीं रख के आता है। क्या क्या गिरवी रख के आदमी आया, आपको पता है? उन्होंने बोल दिया था छोड़ने के लिए। भैया 1 लाख हम नहीं दे पाएंगे, वो काम छोड़ बहुत देंगे। परेशान है आदमी, वो किसान का बेटा है, वो कहीं लूट के नहीं लाएगा। कहाँ से लाके भर देंगे, बात हो गया बताइए? 4:30 में बहुत देर से बात हो रही है। 4 से 8 लाख रुपए दे दिए। अब हम लोग डेड बॉडी अपना आप कैसे घूम रहे हैं, हम लोग फंसिया चूतिया। 2 घंटे से घुमा रहे हो तुम लोग, 3 दिन से घुमा रहे हो। 3 दिन से जब वो मैं कह रहा बात मेरा कर रहे हैं कि डिस्चार्ज घंटे में बाहर जाके बात कर रहे हैं आप। जब वो कह रहा मेरा डिस्चार्ज करो, इलाज क्यों कर रहे हो आप? अब तो मैं बॉडी लेके जाऊंगा, हमें दिखा दो तुम्हारी औकात हो, जहाँ रखे हो मैं हाथ में हाथ से उठा लूंगा। बॉडी कहाँ है? बॉडी कहाँ है? बॉडी है कहाँ? बॉडी हमारी आप दे दीजिए। चलिए चलिए बॉडी लीजिए पहले, चलो बॉडी दिखाइए, चलिए। हमारी बॉडी पहले आप दिखाइए कहाँ है, दिखाइए करके पहले। चलिए आइए, वीडियो बना रहे हैं आप? आगे हाँ। रखे, कब से फोन 55,000 फॉलोअर्स हैं। 2 मिनट में तुम्हारा मेदांता लखनऊ खत्म होगा, बता देना उसको। ये मेदांता अस्पताल है, चोर बैठे हुए हैं साले यहाँ, या ये चोर बैठे हुए हैं। 5 लाख आप पेशेंट को डट करके पैसा मांग रहे हैं, शर्म नहीं आ रही है? पेशेंट को डट करके पैसा मांग रहे हैं। 1 मिनट रुकिए, मुझको दीजिए, आप बोलिए। 4.5 लाख का एस्टीमेट बनाए थे, 14 लाख पहुंचा दिए। 3 दिन वेंटिलेटर पे डट रखे हो।